الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابه وبارك وسلم وصلي عليه. دنیا کے تمام دیکھنے والوں کو، تمام چاہنے والوں کو، تمام پیار کرنے والوں کو، اور جہاں جہاں تک اس وقت میری آواز کو سنا اور مجھے دیکھا جا رہا ہے، جنید اقبال کی جانب سے انتہائی محبت کے ساتھ السلام علیکم. ایک بار پھر ناظرین، آپ کو پر نور صبح نور کے ساتھ میں دل کی عطا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. اور آئیے بلا توقف چلیں، حضرت ابو انیس محمد برکت علی علیہ رحمہ کی تعلیف اسماء النبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اسم مبارک پڑھنے اور سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. سیدنا النذیر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے سردار، اللہ کا ڈر سنانے والے، درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آل پاک پر، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین پر. روایات میں ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص 40 روز تک اجناس اور اشیاء خوردنوش کو مہنگا ہو جانے کے ارادے سے روکے رکھے گا، بے شک وہ اللہ تعالیٰ سے بیزار ہے اور اللہ تعالیٰ اس سے بیزار ہے. ہمارے ساتھ آپ نے ضرور جڑے رہنا ہے ناظرین. میں خاص طور پہ جو حکومتی نمائندے ہیں ان سے بھی گزارش کرنا چاہوں گا، کیونکہ آج ذخیرہ اندوزی اور ناجائز منافع خوری پہ ہم گفتگو کریں گے. آپ نے دیکھا ہوگا، میں ایک تمثیل کے ساتھ بات کا آغاز کرتا ہوں. جیسے قربانی سے پہلے قصائی جو ہوتا ہے نا، قصائی جسے ہم کسوڑا کہتے ہیں، وہ کرتا کیا ہے، چھری کو تیز کرتا ہے اپنی، وہ اپنے بغدے کو تیز کرتا ہے، وہ اپنی جو مڈی ہوتی ہے نا جس کے اوپر وہ گوشت بناتا ہے، اس کو جو ہے بڑا صاف ستھرا کر کے، جو ہے رنگ روغن کر کے لے کر آتا ہے تاکہ اس کا کام جو ہے بڑا بھرپور ہو جائے. کیونکہ اس کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ اب جتنے بھی گاہک مجھے ملیں گے ان سے بھرپور میں نے کمانا بھی ہے اور اپنی دیہاڑی لگانی ہے. بالکل اسی انداز سے ناظرین، یہ جو سیزن آتا ہے نا، سیزن جسے ہم رمضان کا سیزن، سوری ٹو سے رمضان کا سیزن کہتے ہیں، کیونکہ سیزن منا دیا نا، معاشرے کے ایک خاص سیگمنٹ نے جو کہ منافع خور ہے، جو کہ ذخیرہ اندوز ہے، جو کہ معاملے کو سمجھتے ہوئے بھی معاملے کو سمجھنا نہیں چاہتے، اللہ سے محبت کرنے کے باوجود بھی اللہ کا ڈر اپنے اندر نہیں رکھتے، اس سیگمنٹ نے ناظرین رمضان کو باقاعدہ ایک سیزن بنا لیا ہے. تو وہ سیزن آنے سے پہلے جو ہے باقاعدہ اپنی چھریوں کو تیز کیا کرتے ہیں، اپنے بغدوں کو تیز کیا کرتے ہیں، اور اپنی مڈیوں کو جو ہے وہ صاف ستھرا کیا کرتے ہیں، تاکہ جو غریب عوام ہے، جو پسے ہوئے عوام ہے، جو مفلس عوام ہے، جن کے پاس بیچاروں کے پاس کھانے کو 2 وقت کی روٹی نہیں ہے، ان کی گردنوں کے اوپر جو وہ چھریاں چلانے کی کوشش کریں. اور باقاعدہ وہ چھریاں چلاتے ہیں صاحب، ذبح کرتے ہیں. اور افسوس تو یہ صاحب کہ اس انداز سے ذبح کرتے ہیں، اس شدت کے ساتھ ذبح کرتے ہیں کہ ان کی تکلیف کا احساس تک ان کو نہیں ہوتا. یعنی وہ بیچارے تل ملا رہے ہوتے ہیں، مچل رہے ہوتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، انتہائی کرب اور اذیت کے اندر مبتلا ہوتے ہیں، لیکن وہ جو چھری چلانے والا، یوں کہیے پروڈیوسر ہے، وہ جو چھری چلانے والا ہول سیلر ہے، وہ جو چھری چلانے والا ریٹیلر ہے، وہ جو چھری چلانے والا شاپ کیپر ہے، اس کو ذرا سا بھی ترس نہیں آتا عوام کے اوپر کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے گھروں کے اندر 2 وقت کی صحیح طور سے روٹی نہیں پہنچتی ہے، رمضان کے مہینے کے اندر جو ہے ہم ان کو مکمل طور پر ذبح کر کے رکھ دیا کرتے ہیں. یعنی خوف خدا کا دل سے اٹھ جانے کا عالم دیکھیے صاحب، کہ میں ابھی یہ بات کر رہا تھا کہ یہ جو غریب طبقہ ہے، ظاہر ہے اس طبقے کی تو بہت بڑی انٹرٹینمنٹ ہے نا کہ فروٹ چاٹ کھا لی، پھلوں کی قیمتیں جو ہیں وہ آسمان کو پہنچ جایا کرتی ہے رمضان سے پہلے. اجناس کو تو چھوڑ دیجئے، دیکھیے یوٹیلیٹی اسٹورز پہ اناؤنسمنٹ کروا دینا کہ فلاں فلاں چیز جو ہے اس کی قیمت ہم نے گرا دی ہے، معاشرے کا ایک بہت ہی یوں کہیے کہ قلیل سا سیگمنٹ ہے، ایک کثیر سیگمنٹ ان لوگوں کا ہے، الا ماشاء اللہ کے جن میں خوف خدا ہے، وہ لوگ ہیں جو کہ صرف اور صرف رمضان کو سیزن کے طور پر دیکھا کرتے ہیں کہ صاحب آ گیا اب ہمارا سیزن، اب بھرپور انداز سے ہم نے سیزن کو انجوائے کرنا ہے. سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی سائیکی کو کیسے ایڈریس کیا، ذرا توجہ سے سن لیجئے. سرکار علیہ السلام فرماتے ہیں کہ کتنا برا ہے اشیاء صرف کو روک لینے والا، کہ اگر اللہ تعالیٰ چیزوں کے نرخ سستا کرتا ہے تو اسے غم ہوتا ہے، اور جب قیمتیں چڑھتی ہیں تو وہ خوش ہوتا ہے. دو طبقے ہیں، دو سیگمنٹ سے، ایک سیگمنٹ وہ ہے جو کہ اللہ رسول سے خوف کھاتے ہیں اور یہاں اشیاء آتی ہیں اور مناسب سے منافع کے اوپر، اور بہت سے لوگ تو ایسے بھی ہیں جو رمضان میں جو منافع لیتے بھی نہیں ہیں، صرف اور صرف خدمت کرتے ہیں، تو وہ صرف خدمت ہی کیا کرتے ہیں. اور ایک سیگمنٹ وہ ہے جو پہلے سے پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں کہ صاحب بھرپور انداز سے ذخیرہ اندوزی کرنی ہے، تاکہ جس وقت مارکیٹ کے اندر ڈیمانڈ بڑھ جائے سپلائی کو روکنا ہے، اس حد تک روکنا ہے کہ پرائسز جو ہے اپنے مطابق لے کے آنی ہے، اور اس کے بعد سپلائی کر کے مضبوط انداز سے جو ہے منافع کمانا ہے، یعنی سیزن کو مکمل طور پہ پیٹنا ہے. میں پیٹنے کا لفظ استعمال کر رہا ہوں کیونکہ یہ مارکیٹ میں یوز ہوتا ہے. تف ہے صاحب،
तुफ है साहब उन तमाम लोगों पे जो पांच वक्त की नमाजें भी अदा करेंगे, वो रमजान के रोजे भी रखेंगे, कुरान की तिलावत भी करेंगे, तरावी भी अदा करेंगे, अल्लाह के आगे झुकेंगे, गिड़गिड़ाएंगे कि परवरदिगार राजी हो जा, क्योंकि जन्नत के दरवाजे खुले हैं, दोजख के दरवाजे बंद हैं, शैतान को तूने जकड़ दिया है। लेकिन इस बात का खौफ नहीं है कि नमाजों के बाद जो है वो लोगों के गोश्त को भंबोड़ने के लिए निकलते हैं। हमें शर्म आनी चाहिए, पूरी दुनिया में उठा के देख लीजिए, जहां रमजान आता है चाहे वो मुस्लिम ममालिक हो या गैर मुस्लिम ममालिक हो, लोग खुल के सेल लगा दिया करते हैं, कहीं 25% है, कहीं 40% है, कहीं 50% इवन 75% तक। और यहां आलम क्या है साहब, हम अपना मुंह जो है खोल के खड़े होते हैं और लोगों को भंबोड़ने की कोशिश कर। आखिरी बात अर्ज कर रहा हूं, याद रखिएगा सरवर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाजे और कैटेगोरिकल फरमान उन तमाम लोगों के लिए है कि जो लोग जखीरा अंदोजी करते हैं वो लानत के मुस्तहिक हैं। क्या है? लानत के। और अल्लाह ताला ने उनको डिसओन फरमाया है। फैसला कर लीजिए, ये सीजन इस तरह से पीटना है या इस तरह से पीटना है साहब कि अल्लाह ताला को राजी करना है। आगाज करते हैं। हमारे साथ इस वक्त शख्सियात मौजूद हैं, यकीनन किसी तारुफ के मोहताज नहीं। पहली शख्सियत मुमताज आलमुद्दीन जनाब अल्लामा इकराम हुसैन अल कादरी साहब तशरीफ फरमाए। दूसरी शख्सियत मुमताज आलमुद्दीन जनाब मुफ्ती सैयद ओएस अली साहब तशरीफ फरमाए। और तीसरी शख्सियत मुमताज आलमुद्दीन जनाब अल्लामा मोहम्मद फरहान कादरी साहब तशरीफ फरमाए। तीनों अहबाब को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु, बहुत खुश आमदेद। अच्छा जी, अब आगाज करते हैं अल्लामा साहब आपसे। ये आज का मौजू, अफसोस होता है, मतलब अब भी हम, मतलब हम किस बात के मुसलमान साहब, इल्ला माशाल्लाह, लेकिन किस बात के मुसलमान, काहे की साहब इबादतें। पहले तो आइए जरा आगाज कीजिए जखीरा अंदोजी और नाजायज मुनाफाखोरी के बारे में इस्लाम क्या कहता है, यहां से इब्तिदा फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतहाई अहम मौजू और मौके की मुनासबत से उसका इंतखाब, इस पर आपको तहसीन, शुक्रिया। देखिए, शरीयत मुताहरा और दीन इस्लाम दीन फितरत है और हर इंसान के जुमला, चाहे वो इनफरादी हो या इज्तमाई, ज़रूरियात और मामलात को एड्रेस करता है। तो तिजारत और इस तिजारत से मुंसलिक जुमला उमूर चूँकि हर इंसान की ज़रूरियात में दाखिल हैं कि इसके ज़रिए से नफ़ा हासिल करके ग़िज़ा का इंतज़ाम किया जाता है, तो ये एक पूरा बाब हमें नज़र आता है कि दीन इस्लाम ने इसकी तालीमात पर हर एतबार से हमें रहनुमाई अता की। जनाब, जब हम देखते हैं जिसे आप ज़खीरा अंदोजी कह रहे हैं, इंग्लिश में आप उसको होर्डिंग या स्टॉक कहते हैं, तो अरबी में ख़ास तौर पर उसकी इस्तेलाह इस्तेमाल होती है, इहतिकार कहा जाता है। अच्छा। जिसका माना और जिसकी तारीफ ये की जाती है कि अशियाए ज़रूरत का इसलिए ज़खीरा करना कि मसनूई किल्लत, आर्टिफिशियल शॉर्टेज जिसको आप कह रहे होते हैं, वो पैदा करने के बाद मनमानी कीमत वसूल। ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा। तो इसको अरबी में इहतिकार कहा जाता है और फुकाहा ने इसके बकायदा अबवाब बांधकर इसके अहकाम को जिक्र किया जो कुरान और हदीस की सूरत में हमें वाजह तौर पर नजर आते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ये जखीरा अंदोजी एक ऐसा अमर और मामला है कि जो आज के इस दौर में नहीं बल्कि ये चलता हुआ आ रहा है और मार्केट की एक प्रैक्टिस में रहा है, लेकिन इसे कभी भी महमूद और पसंदीदा करार नहीं दिया, बिल्कुल ऐसा, और हमेशा इसकी मजम्मत की गई चूंकि इसके जरिए से जो माल की जो हवस है उसके बढ़ने के अंदेशे और इम्कानात होते हैं। जनाब, यहां हमें थोड़ी सी बाइफरकेशन करनी होगी कि क्या हर किस्म की जखीरा अंदोजी मना है? तीन औसाफ और तीन शरायत जिक्र किए हैं कि जिसकी बुनियाद पर यह जखीरा अंदोजी नाजायज हो जाती है और हराम हो जाती है। अच्छा, वो क्या? नंबर एक ये है कि फरमाया कि वो जो जखीरा अंदोजी है वो गल्ला और गिजा की जखीरा अंदोजी होगी, यानी जो नॉर्मल डेज में जो एक नेसेसिटीज हैं खाने के एतबार से लोगों की, अशिया खुर्दनोश, गिजा और गल्ला जो है इसकी जो जखीरा अंदोजी है, नंबर एक। दूसरा, जो खरीदार है यानी जो होर्डिंग की नीयत करने वाला है वो ऐसे मकाम से उस गजा और उस गल्ला को, गजा और गल्ला को खरीदे कि जहां से शहर वाले खरीदते हों। ओके। यानी मिसाल के तौर पर जहां से उन्होंने फसल लेनी थी, बड़ी टेक्निकल बात है, उसने पहले ही जाके वहां से सारा लेके अपने सारा ले लिया, अपने पास स्टॉक कर लिया, शहर वाले उनसे खरीदने के लिए गए तो उन्होंने कहा कि हम तो पहले ही बेच चुके हैं, अब उससे जाके लो, वो मनमानी कीमत लेगा। दूसरी, दो चीजें दाखिल होगी। और तीसरा, कि ऐसी होर्डिंग या ऐसा जखीरा अंदोजी या ऐसा एहतिकार फरमाया कि जिससे लोगों को नुकसान पहुंचता हो। ठीक है। अब लोगों से नुकसान पहुंचने से मुराद यही है कि एक चीज का आसानी के साथ मिलना था तो अब वही मुश्किल से मिल रहा है, यानी भारी कीमत के साथ उसकी अदायगी करके उन्हें वो माल मैसर आ रहा है, तो ये
नुकसान है माली तौर पर लोगों को, उसकी ज्यादा कीमत दी जा रही है, ये नुकसान में दाखिल। प्रीवियस ईयर का एक्सपीरियंस है ना, 450 से लेकर 550 रुपए दर्जन तक केला गया था, बिल्कुल ऐसे, और अभी मेरा ख्याल है 225 तक चला गया, ऐसे ही चला गया अभी अभी। और आप देखिएगा कि किस तरह से एकदम बूस्ट चली गई, ऐसे लगता है कि जैसे बागात के बागात कोई लेकर चला गया हो, और मार्केट में ऐसे लगता है जैसे केला ही नहीं, पूरा नेक्सस है, पूरा नेक्सस है, अव्वल से लेकर आखिर तक हर एक इस जुर्म में कहीं ना कहीं शरीक जरूर होता है। अच्छा, ये इन शराइत के साथ पहली बात तो ये कि गिजा और गल्ला, दूसरा ये है कि जहां से सस्ता मिलने का इम्कान हो वहीं से सारा माल लेकर अपने पास गिजा और गल्ला का रख लेना और उसके जरिए से अवाम को नुकसान हो, तो ये जखीरा अंदोजी नाजायज है। और इसके बारे में आपने भी अपने सरनामा कलाम में जिक्र किया, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो रहमतुल आलमीन वो फरमा रहे हैं कि वो लानत का मुस्तहिक, अल्लाह हू अकबर, तो अब लानत के मुस्तहिक होने से मुराद ये है कि वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमत से दूर है। अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमत से दूरी का माना क्या है? माल की कसरत तो होगी लेकिन उसमें बरकत नहीं होगी। आप सोचिए, अल्लाह जिस पर लानत फरमाए पूरी कायनात मिलकर फिर उस पर लानत कर रही होती है, मतलब बिल्कुल अच्छी बात है कि बरकत का तसव्वुर भी उससे उठ जाता है, लेकिन चूंकि हम मादियत परस्ती के इस दौर में रह रहे हैं, हर चीज को उस मादियत पर और मटीरियलिस्टिक अप्रोच पर ही देख रहे होते हैं, उसका नतीजा ही निकलता है कि हम कैलकुलेशन कैलकुलेटर पर कर रहे होते हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ जो तिजारत है उसकी कैलकुलेशन कैलकुलेटर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु। इसी वजह से कायनात के ताजदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों तबकात के हवाले से जिक्र फरमाया कि वो शख्स जो ये गिजा और गल्ला यानी अशिया खुर्दनोश को बाजार में लाने से नहीं रोकता वो अल्लाह की रहमत का मुस्तहिक है। जनाब उन ताजरों की तारीफ भी हुई है कि जो लोगों के लिए आसानियां पैदा करने वाले, फरमाया रब उन अल्लाह की रहमत का मुस्तहिक है, यानी अल्लाह ताला उनके रिस्क में बरकत पैदा फरमाएगा, और साथ फरमाया जो जखीरा अंदोजी करता है, यहां जिक्र किया कि वो लानत का मुस्तहिक अल्लाह। एक और रिवायत मेरी नजर से गुजरी, उसमें आका कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जखीरा अंदोजी करने वाला गोया अपने रब से जंग करता है। ओहो, साहबा ने इसकी या रसूलल्लाह वो कैसे? फरमाया रब अपनी मखलूक को रिस्क देना चाहता है अल्लाह, और वो उसे रोकता है अल्लाह, क्योंकि वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाह रिज़्कुहा, का वादा तो रब्बुल जलाल का है, लेकिन इस जखीरा अंदोजी के जरिए से वो दरमियान में जो हाइल हो रहा है, जो रुकावट बन रहा है, उस रुकावट पर आका कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये वाहिद जिक्र फरमाई। और फिर साथ यहां एक इंतहाई अहम बात यह है कि जो ताजिर होता है ना, ये ताजिर गोया के एक ब्रिज का काम सर अंजाम दे रहा होता है, काश्तकार सनतकार अहल हरफत और अवाम के दरमियान ये ताजिर एक ब्रिज होता है, एक वास्ता होता है। और अगर यही ताजिर अगर साले हो जाए तो हुजूर अली सलातो सलाम फरमा रहे हैं अत ताजिरुल अमीन मान नबीना व सिद्दीकीना व शुहदा, कि जो ईमानदार ताजिर है कि जो इधर से लेकर दूसरों तक पहुंचाने में आसानी पैदा करता है, फरमाया कि वो कयामत के लिए नबियों सिद्दीकीन और शुहदा के बस साथ खत्म हो गई ना बात। अब इससे बड़ी वजाहत मतलब, हो ही नहीं सकती सर, मतलब इस कायनात की जो टॉप ऑफ द लाइन प्रिविलेज क्लास है, उस प्रिविलेज क्लास के अंदर उस कारोबारी आदमी को, उस ताजिर को जो है वो रखा जाएगा, अब इससे बड़ी और क्या बात। लेकिन वही बात देखें, ये जो मौसम है ना, चूंकि जाहिर है थोड़ी सी पल्स हम समझते हैं बातों की, इस वक्त जो है ना छोटा इन्वेस्टर हो या बड़ा इन्वेस्टर हो, अल्लामा साहब वो कूद चुका है मार्केट के अंदर, और उसने किया है कि अब वो सिर्फ ये देख रहा है ब्रोकर्स को लेके भाई कौन सी चीज ऐसी है जिसको मतलब जो है सो होल्ड कर लिया जाए, कि मतलब वो बस चंद दिन गुजरने के बाद, भाई साहब आप बस 10 दिन होल्ड कर ले फिर आप देखें आपको कितने मैं कमा के दूंगा आपको मैं, क्योंकि इस चीज की ये चीनी की शॉर्टेज हो जाएगी, ये इसकी चावल की शॉर्टेज हो जाएगी, इसकी शॉर्टेज, उसकी शॉर्टेज, मतलब बेसन की शॉर्टेज हो जाएगी, आप देखिए मैं आपको कमा के दूंगा। तो वो असल में ये इन्वेस्टर्स का भी खेल शुरू हो जाता है, जो मैन्युफैक्चरर्स और प्रोड्यूसर्स हैं वो अपनी सत्ता के ऊपर पूरा एक नेक्सस बना लिया करते हैं। इस पे आगे जाके बात करते हैं, हम वो माशरा हो गए अल्लामा साहब जहां रमजान मुबारक के आते ही जैसा मैंने आपसे कहा ना कि अशियाए जरूरत, बुनियादी जरूरतें जो है, मतलब तूफान आ जाता है महंगाई का, लोगों की दस्तरस से चीजें बाहर हो जाया करती हैं, ये क्या रवैया है, मतलब इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान क्या रवैया है ये? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जुनैद भाई, इस रवैये को जानने के लिए हमने दो जाविये अपने सामने रखने हैं, दो एस्पेक्ट्स हमारे सामने होंगे। एक तो उन्हीं का जाविया होगा कि जो प्रोड्यूसर्स हैं, मैन्युफैक्चरर्स हैं, रिटेलर्स हैं या सेलर्स हैं, और दूसरा जो होगा वो कंज्यूमर्स का होगा, यानी आम सारिफीन का होगा। अब अगर हम पर्टिकुलरली इन जो पहला जाविया है या पहला ग्रोह है जो प्रोड्यूसर्स का है, मैन्युफैक्चरर्स का है और सेलर्स का है, जो शॉपकीपर्स हैं, दुकानदार हैं, तो हम देखते हैं कि जो रमजान आते ही प्राइसेस में एक हाइक आ जाता है और इजाफा हो जाता है, तो
तो ये बुनियादी तौर पर हमारे मुआशरे की जो एक मेटेलिस्टिक अप्रोच है, एक मादियत परस्त जो हमारी जहनियत बन गई है, ये उसकी अक्कासी करता हाय माल जी जी हाय माल। और ये वो उनसर है या वो एलिमेंट है या यूं कहा जाए कि ये वो ट्यूमर है कि जिसकी रोज़े अव्वल से इस्लाम नफी करते हुआ रहा है। अगर आप देखें कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह तबारक व ताला ने जो मुसलमान हैं उनको ये तालीम दी, क्या तालीम दी, फरमाया या अय्युहल्लज़ीन आमनु ला तुलहिकुम अम्वालकुम वला औलादकुम अन ज़िक्रिल्लाह, ऐ वो लोग के जो ईमान लाए तुम्हें तुम्हारी औलाद और ना तुम्हारा माल अल्लाह पाक के जिक्र से गाफिल कर दे, ऐसा नहीं होना चाहिए। और आगे फरमा फमई यफअल ज़ालिका, और अगर कोई शख्स इसमें इन्वॉल्व हो जाता है, वो अपने माल ही को अपना खुदा बना लेता है, तो फरमाया फउलाइक हुमुल खासिरून, तो यही लोग खसारे में है। अब आप देखें ना, हुजूर अलैहि सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि दो भूखे भेड़िए, ये रिजेम्बलेंस पेश कर रहे हैं, मिसाल देकर समझा रहे हैं कि दो भूखे भेड़िए बकरियों के रेवड़ में इतनी तबाही नहीं मचाते जितनी माल की मोहब्बत और मनसब की तमन्ना मुसलमान के दीन में तबाही मचाती है। और ये भी है ना कि दो वादियां अगर इंसान को दे दी जाए माल की, जो है वो उसकी भूख नहीं मिटती, यहां तक के मतलब जो है वो तीसरी की डिमांड करेगा, बिल्कुल, और कब्र की मट्टी जो है वही उसकी पेट की आग बुझाएगी, ऐसा ही कुछ, बिल्कुल ऐसे ही। और आगे कुरान की आयत ही हम देखते हैं ना कि कुरान मजीद में अल्लाह पाक ने फरमाया कि अल्हाकुम अत्तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, अल्लाह माल की जो तलब है, जो चाहत है, उसने तुम्हें हलाकत में डाल दी हत्ता कि तुमने कब्रों का मुंह देख लिया। अब आप देखें ना, हुजूर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, इसी कुरान की आयत को बयान फरमा रहे थे, सहाबी अर्ज करते हैं हुजूर अलैहिस्सलाम ने अल्हाकुम अत्तकासुर की तिलावत की और फिर आगे इरशाद फरमाया कि इब्ने आदम ये कहता है कि मेरा माल मेरा माल, हालांकि उसका माल तो वो है जो उसने पहनकर बोसीदा कर दिया, जो खाकर हजम कर दिया और जो सदका कर दिया आगे के लिए, बाकी उसका क्या माल है। तो बुनियादी तौर पर हम देखते हैं कि हम एक मादा परस जहनियत के हामिल हो गए हैं। अगर हम अपनी रसूमात में देख लें तो आप देख लें, अगर लड़के का भी इंतखाब शादी के लिए करना होता है तो हम उसका इंतखाब करते हैं जो वेल ऑफ होता है, हम ये नहीं देखते सोर्स ऑफ अर्निंग क्या है, हलाल कमा रहा है या हराम कमा रहा जी है। जी जी। इसी तरह अगर किसी औरत का इंतखाब करना हो तो दीन हमें यह फौकियत दे रहा है कि उसको उसके इस्लाम को देखो, लेकिन हम क्या देख रहे होते हैं, खूबसूरती देखते हैं, हम माल देख रहे होते हैं, ये क्या है, ये बुनियादी तौर पर मादा परस्त ज़हनियत है हमारी। इसी तरह अगर हम पर्टिकुलरली रमजान के मामले में देखते हैं तो रमजान का मामला, तो ये रमजान का महीना तो वो है कि हुजूर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि होवा शहरुल मुवासात, ये तो भलाई का महीना है, खैरखाई का महीना है, ये तो नदारों के साथ गुरबा के साथ जो है भलाई का महीना है। उसी भलाई के महीने में हम किस तरह छुरी का चाकू लेके काट रहे होते हैं मुसलमान भाइयों को, हम देखें ना, छोटी छोटी ख्वाहिशात ही होती हैं इस दस्तरखाने रमजान में बैठते हैं इफ्तार पे कि फ्रूट चाट हो, उसी खरबूजे को आप जो है वो 200 रुपए किलो लेके चले जाते हैं, उसी सेब को आप महंगा कर देते हैं, जो चाट समोसे वगैरह जो मुंजाई चीजें, अभी आप देखिएगा समोसा कितना का हो जाएगा, 100 रुपए या 80 रुपए तक का तो हो ही जाएगा। यानी ये बुनियादी चीजें जो है वही जो रमजान की गोया के आम उर्फ आम में खूबसूरती शुमार की जाती है, अगरचे ये हकीकतन नहीं, लेकिन बहरहाल हमारे यहाँ इसको एक प्रिविलेज दिया जाता है, बिल्कुल ऐसा है। तो हम देखते हैं कि उसमें बहुत ज्यादा हाई क्रिएट हो जाती है, ऐसा ही है। तो हमें ये चाहिए कि इन चीजों से बाहर निकलें, जो मादा परस्त ज़हनियत है उससे निकलें, माल की हवस माल की लालच से अपने आप को बचाएं। और इसके लिए यहां पर यह बात ही मैं बिल्कुल चाहूंगा कि जिक्र करूं कि हजरत इमाम गजाली फरमाते हैं कि मुतलकन माल जो है वो ममनू नहीं है। आपने फरमाया कि माल की मिसाल सांप की है कि इसके पास जहर भी है और तरियाक भी है, आए, आए। और अगर तुमने इसके जहर से बचना सीख लिया और तरियाक से फायदा मंद होना सीख लिया तब तुम्हारे लिए माल ये काबिले तारीफ है। बिल्कुल, लिहाजा मुसलमान को चाहिए कि जो उसकी सिफत कुरान में अल्लाह पाक ने बयान फरमाई, अल्लज़ीन युमिनूना बिलगैब व युकीमूना सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, माल दिया उसमें से अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। मतलब बात पता है क्या, मैं आपको बताऊं, ये दिल की सख्ती की बात है और कुछ, बिल्कुल दिल की, ये है ना वो दिल सख्त हो गए, हाय माल हाय माल, वही बात जैसे मैंने इब्तिदा में कहा कि सजदे तवील कर रहे हैं लेकिन वो जो दिल है वो अटका हुआ माल के अंदर। देखा है मैंने शहर में कूड़े के ढेर पर दो बच्चे लड़ रहे थे फकत एक बेर पर, फसलें काटते हुए कुछ टूटी चूड़ियां कुछ बिक गई हैं दोस्तों गंदम के शेर पर। एक वीडियो मेरी निगाह से गुजरी 3-4 दिन पहले अल्लामा साहब, मैं अभी वो तलाश कर रहा था मुझे मिल नहीं रही वो, ना मैं दिखाता नाजरीन को,
एक माँ जो है बुरके के अंदर है और उस वीडियो में वो बुरका कोई ऐसा नहीं था कि वो बहुत पुराना बुरका लग रहा हो या मतलब होता ना एक लोअर मिडिल क्लास की खात, वैसा नहीं था। इवन मुझे बच्चा था उसने जो कपड़े पहने हुए थे, मैंने बहुत गौर से उस बच्चे को देखा, मुझे कतन वो बच्चा जो है लोअर मिडिल क्लास का नहीं लगा, मतलब वो एक अच्छी फैमिली का बच्चा लग रहा था। लिटरली मैं आपको बता रहा हूं, और ये वीडियो मैं जब बात करूं तो मेरे बहुत से सुनने वाले देखने वाले कनेक्ट कर पाएंगे, अभी भी नेट पर मौजूद है। उस बच्चे को एक डस्टबिन, बड़ा डस्टबिन रखा हुआ था, उस माँ ने उस डस्टबिन में उतारा है, उतारा है उसने, और उसके बाद वो बच्चा थोड़ी देर बाद बाहर निकला तो खुशी से जो है वो निहाल था, क्यों, उसके हाथ में दो सेब थे और उसी वक्त उसने उसको साफ करके जो है खुद खाया और एक उसकी माँ ने खाया। ये वीडियो है। अब आप मुझे बताइए दिल की जो सख्ती है साहब, ये हद तक हो गई है कि आम आदमी, जो मैं वाकया सुनाने का मकसद ये कि आम आदमी से जरा आप रिलेट करें कि जो मुनाफा खोरी है, जखीरा अंदोजी है, मतलब एक आम आदमी पे क्या उसके असरात हो जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए सबसे पहले तो हमें ये बात समझनी होगी कि बल्कि दिल में उतारनी होगी कि इस्लाम मामलात के साथ फुली तौर पर डील करता है, ये इस्लाम का हुसन है। और इसमें मजीद बात यह है कि इस्लाम मामलात में एक फर्द की नहीं पूरे माशरे को देखता है। बिल्कुल। और जब इस्लाम माशरे को देखता है तो फिर पूरे माशरे की सतह पर बात होती जनाब। है। अब देखें तिजारत हमारे माशरे का एक हिस्सा है, इसमें कोई शक नहीं है, और उससे माल हासिल करना भी कोई ऐब नहीं है। इवन के आकद जहां अली सलात वसलाम ने भी तिजारत फरमाई, असहाब ने फरमाई, दीगर अंबिया इकराम ने फरमाई। लेकिन मामला कहां पर खराब होता है? मामला वहां खराब होता है कि जब हम इस्लाम के उसूलों को छोड़कर अपने खुद साख्ता उसूलों के मुताबिक कोई काम कर रहे होते हैं, यहां पर मामले खराब हो जाते हैं। और फिर माल कमाने की हवस इस हद तक बढ़ जाती है कि इंसान ये तक नहीं सोचता कि ये जो मैं हासिल कर रहा हूं ये हलाल है या हराम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि लोगों पर एक जमाना ऐसा आएगा कि इंसान इस बात की फिक्र तक ना करेगा कि जो माल मैं हासिल कर रहा हूँ वो हलाल है या हराम। क्या हदीस पाक है अल्लाह। आज देख ले हमारे यहाँ यही हो रहा है, लोग बाकायदा नाम बदलकर सूद तक में मुबतला है, तो फिर बाकी चीजें तो एक तरफ रख दीजिए, फिर सोचते भी नहीं कि जो काम हम कर रहे हैं हमारा दीन इस मामले में क्या रहनुमाई देता है, शरीयत मुतहरा की क्या तालीमात है। इनका तो खौफ। और फिर शायद इसकी एक वजह यह भी समझ में आती है कि ये तालीमात की तरफ ना जाने की, वो ये कि हम अपने जाती मामलात में दीन को फॉलो करना ही नहीं चाहते। हम चाहते हैं दीन को भी उतना फॉलो करें कि बस हमारे नफ्स पर कोई बात ना आए, जहां अपने खिलाफ बात आए बस मतलब का दीन का दीन मर्जी का मामला मर्जी का। और फिर जब अपने खिलाफ कोई बात आती है तो फिर तावीलात पेश करते हैं, जबकि इस्लामी तर्ज अमल क्या है कि सैयदना फारूक आजम रजी अल्लाह तआला उन्होंने बाकायदा अपने जमाने खिलाफत में यह इल्तिजाम फरमाया था कि तिजारत वही करेगा जो अहकाम तिजारत को जानता होगा, बिल्कुल, और जो नहीं जानता होगा और तिजारत करेगा तो उसे सजा दी जाएगी। बिल्कुल ठीक। ये बहुत अहम बात जिसकी तरफ देखना चाहिए। और ये जो आपने फरमाया ना कि ये दिलों की सख्ती, ये दिलों की सख्ती का बहुत बड़ा सबब यही है कि हम सिर्फ माल के पीछे पागल हो चुके हैं, दीन को नहीं देख रहे। तो जब दीन को नहीं देखेंगे, सिर्फ माल माल की हवस होगी और इस्लाम से हटकर माल कमाया जाएगा तो फिर दिलों की मतलब आप सख्ती होगी। सख्ती की लेवल क्या है कि इन्वेस्टमेंट कर दिया, पहले से चीजों को स्टॉक कर दिया और जब वो भरपूर अंदाज से मतलब नफे से बेचा, भाई लूट लिया मेला, ये सीजन तो हमने ऐसा छापा है, ये वर्ड्स यूज होते हैं, मैं आपको टिपिकल मार्केट के वर्ड्स यूज कर रहा हूं मैं, ये मतलब ये सीजन तो हमने ऐसा छापा है साहब कि बस कमाल ही कर दिया। और फिर ऐसा नहीं है कि एक शख्स ने ये कर लिया तो बस मामला खत्म हो गया। देखें जब कोई भी गलत काम मुआशरे की सतह पर किया जाता है तो फिर पूरे मुआशरे पर उसके असरात उतरते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। और सबसे बड़ा असर जो इसकी इस जखीरा अंदोजी की वजह से होता है वो ये होता है कि इसकी वजह से एक मस्नूई महंगाई का पहाड़ आवाम के सर पर टूटता है। जनाब देखिए आप एक मिडिल क्लास आदमी की मिसाल ले लें, उसके वैसे ही अखराजात कितने ज्यादा हैं, यूटिलिटीज के अखराजात हैं, तालीमी मामलात हैं और दसियों चीजें हैं जिसका बर्डन लेके वो चल रहा है, सोसाइटी में सर्वाइव कर रहा है साहब। अब फिर गैस के बिलों ने, फिर गैस के बिलों ने तो तोड़ी हुई थी, गैस ने मजीद दफना दिया इसी तरह, और ये सब बर्डन लेके वो ऑलरेडी चल रहा है। फिर होना तो ये चाहिए कि रमजान के महीने में रिलीफ मिले तो रिलीफ तो कुजा, उल्टा उसके ऊपर बर्डन को बढ़ा दिया जाता है। और जब बर्डन को बढ़ाते हैं तो फिर क्या नतीजा निकलता है, हमारे माशरे में क्राइम रेट बढ़ जाता है, खुदकुशी की सतह बढ़ जाती है, ये सारे मामला सोसाइटी में होते हैं। ये इसकी बहुत बड़ी वजह ये भी है। अच्छा एक और इंपैक्ट जो सोसाइटी में इसकी वजह से आता है वो ये है कि पब्लिक की परचेजिंग पावर कम हो जाती है। ऐसे ही देखिए परचेजिंग पावर कम होने का जब असर है ना
वो नेशनल लेवल पर पूरी मतलब हमारे मुआशी निज़ाम पर आता है। जाहिर सी बात है, एक शख्स जब आटा, दाल, चावल, चीनी, घी, तेल, इसको लेने में डिस्टर्ब है, परेशान है, बेसिक फ्रूट्स नहीं खरीद पा रहा है, उसको लेकर परेशान है, तो फिर वो क्या बाकी चीजों को परचेस करेगा और कैसे मुआशी साइकिल हमारी चलेगी? यानी अब वो छोड़ दीजिए कि उसने घर के अंदर जो है वो अपना कीमे के संबोसे खाने या उसने मशरूब कोई दो तीन मतलब वो ये नहीं तो ना। बिल्कुल खत्म हो गया ना। हाँ। लोअर मिडिल क्लास तो मतलब खजूर पानी पर आ चुका है ये, और अब तो खजूर की कीमतें भी आसमानों पर है। खैर, और फिर आवाम की जब परचेसिंग पावर कम हो गई तो फिर ऑल ओवर मुआशी साइकिल हमारी डिस्टर्ब हो जाती है। इसी तरह एक और बहुत बड़ा नुकसान जो इसकी वजह से आता है वो ये है कि इनइक्वेलिटी हो जाती है। वो ये कि देखें, एक मुनाफा खोर तबके की वजह से, एक उनकी लालच की वजह से हाल ये हो गया कि गरीब गरीब तर हो रहा है, अमीर अमीर तर हो रहा है, और इनकी जेबें भरती जा रही है और गरीबों की जेबें खाली होती जा रही है। लोग मकरूज दर मकरूज और पता नहीं कितनी परेशानियों में मुब्तला हो रहे हैं, और इस्लाम इस इनइक्वेलिटी की बिल्कुल मजम्मत करता है। इस्लाम बराबरी के साथ चलने का दर्ज देता है और यहां इनइक्वेलिटी करके लोगों को जो है वो माजल्ला उनका इस्तेहसाल किया जाता है। बिल्कुल सही है, ये सफाकी है ना, ये निरी सफाकी है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। और इस पर गुफ्तगु करते हैं मजीद। मिन हैसुल मजमूई मिन हैसुल, आई एम सॉरी टू से, मुझे जुमला कहने दें, हम करप्ट हो गए, मान लें इस बात को, हम करप्ट हो गए। और इस करप्शन का आलम ये हो गया है कि हर साल जो है हम एक ही मिसाल दे रहे होते हैं, देखो भाई दुबई में क्या हो रहा है, यूएई में क्या हो रहा है, सऊदीया में क्या हो रहा है, अमेरिका में क्या हो रहा है, वेस्टर्न कंट्रीज जो है वो सेज लगाती हैं और हम जो है वो प्राइसेस को 50% 70% 100% 200% 300% 400% 500% तक ले जाया करते हैं। दुरूद पाक सरकार की बारगाह में, उनकी आल की बारगाह में पेश कीजिए। सिलसिले को यहीं से जोड़ते हैं। जनाब, एक बार फिर मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। इंतहाई बर वक्त, बर मौका, बर महल और रेलिवेंट मौजू नाजरें, जखीरा अंदोजी और नाजायज मुनाफाखोरी के हवाले से हम बात कर रहे हैं। अगेन वही बात, अफसोस होता है कि इन मौजूआत पे हमें बात करनी पड़ती है। होना तो ये चाहिए कि एक ऐसा ज़बरदस्त मरबूत किस्म का निज़ाम हो, हर एक को कानून का खौफ हो और हर एक जो है वो ताबे फरमान हो, लेकिन नहीं साहब, सब शुतरे बेमुहार हैं। ज़रा ये बताइए, मैं जो बात कर रहा था वक्फे से क़ब्ल, ये जो शुतरे बेमुहारी है ये इस हद तक बढ़ चुकी है कि अगर मैं ये जुमला अदा कर रहा हूँ तो मेरा ख्याल है मुझे सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ रही कि हम मिन हैसुल मजमूई मिन हैसुल कौम एक करप्ट कौम हो चुके हैं, इल्ला माशाल्लाह। जबकि दीगर ममालिक को आप देखते हैं साहब, तो वहाँ पर वही बात है, कंपैरेटिवली हमें नज़र आता है कि वहाँ प्राइसेस जो है कर्टेल कर दी जाती हैं, चाहे वो नॉन मुस्लिम कंट्रीज़ हैं चाहे वो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं। आपका एक्सपीरियंस भी रहता है, आप ट्रैवल भी बहुत करते हैं, ज़रा बताइए ये क्या है ये बेसिकली? जी, ये बिल्कुल हकीकत है, और इस हकीकत को आप तल्ख कहें या जो भी, लेकिन इसे एक्सेप्ट करना होगा, कबूल करना होगा कि मजमूई तौर पर और कलेक्टिवली जो है हम फिक्री तौर पर फालिज ज्यादा कौम हो गए, ऐसे पैरालाइज हो गए हैं कि हम पर अब किसी शय का असर नहीं होता। ऐसा ही, और हमने तहैया कर लिया कि हमने सुधरना नहीं, सुधरना भी नहीं है ना, और उसके ही असरात हैं कि हम बद से बदतर हालात की जानिब चले जा रहे हैं और फिर हम चाहते हैं हमारी तकदीर भी बदल जाए। हमारे मिजाज में तनकीद इस कदर दाखिल हो गई है कि हम अपनी इसलाह को आमादा और तैयार ही नहीं चाहते हैं। पूरा मुआशरा दुरुस्त हो जाए तो फिर हम भी सही हो जाएंगे, लेकिन मुआशरा तभी दुरुस्त होता है कि जब इकाई ठीक होती है। बिल्कुल सही, क्योंकि इसलाह का आगाज अपनी जात से होता है। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, फिर आप इस बात को मुआशरे में और सोसाइटी में निकल कर देख लें तो ये बात तय है। आमतौर पर हम अजराए तफन्नुन इस जुमले को कह रहे होते हैं, लेकिन हकीकत यही है कि इस दौर में हमारे इस मुआशरे में शरीफ सिर्फ वही है जिसको मौका नहीं मिला। मौका नहीं मिला, बहुत सही जुमला है। और बाकी तो गोया कि शराफत सिर्फ किताबों के हद तक रह गई है, चाहे वो कोई भी तबका फिक्र हो, चाहे वो कोई भी तबका जमाना हो, आपको ये बात वाजे नजर आएगी कि शरीफ वही है जिसको मौका नहीं मिला। वरना चाहे एक ढाबा लगाने वाला है या इंडस्ट्री चलाने वाला है, वो मौके की तलाश में है, किस तरह से नाजायज तरीके से या जो भी एतबार से अगले को शीशे में उतार कर उससे फायदा और उसकी मजबूरी का फायदा कैसे उठाए। और कमाल ये, सामने उसके 54 इंच की स्क्रीन लगी हुई होती है, वो गालियां दे रहा होता है लीडर को, ये मेरा लीडर करप्ट है। बिल्कुल ऐसा ही, यानी खुद करप्शन कर रहा होता है, लीडर को गालियां दे रहा होता है। बिल्कुल ऐसा, जैसे तुम हो वैसे तुम्हारे जा रहे। अब देखिए कि हर
قوم میں ہر مذہب میں آپ کو مختلف اوکیجنز نظر آتے ہیں، مختلف ایونٹس اور فیسٹیولز آپ کو نظر آتے ہیں، جس طرح سے ہمارے ہیں رمضان ہے، بقرعید ہے، شب برات ہے، معراج ہے، یہ ہمارے ایک اعتبار سے ایونٹس ہیں، اوکیجنز ہیں، اسی طرح سے میں دیگر اقوام میں بھی نظر آتے ہیں. میں جب ویری فرسٹ ٹائم جب یو کے گیا تھا تو وہ ان کا باکسنگ ڈے تھا، اوکے 26 دسمبر کہلاتا ہے، یعنی کرسمس کا ویری نیکسٹ ڈے اس کو باکسنگ ڈے کہا جاتا ہے. اوکے اچھا. اور ہم ایئرپورٹ سے نکلے اور دوسرے شہر تک جاتے ہوئے رستے میں جہاں بھی رکے یا ایئرپورٹ پر بھی نظر آ رہا ہے جو ڈسکاؤنٹس ہیں 50% سے کم تو دیکھے ہی نہیں نا، مطلب منیمم منیمم. اچھا وہ چھوٹا سا اپ ٹو تو نہیں لکھا ہوتا وہاں اپ ٹو کچھ، جیسے ہمارے یہاں ہوتا ہے نا بیوقوف بناتے ہیں، بڑا سا 50% لکھا ہوتا ہے، چھوٹا سا نیچے اپ ٹو لکھ دیتے ہیں، جب آپ اندر داخل ہوئے ایک چیز کے اوپر ہے باقی اصل چیز. بالکل ایسے ہی. اور اس موقع پر لوگ زیادہ سے زیادہ خریداری کر رہے ہوتے ہیں. اب یہ جو تصور ہے نا وہ ہمیں اس اعتبار سے قائم کرنے کی کوشش ہے کہ رولنگ جو ہے نا وہ انتہائی اہم ہے. ہمارے ہاں جو ذخیرہ اندوزی کے ذریعے سے منافع کے حصول کی جو کوشش کی جا رہی ہوتی ہے اس سے استحصال تو ہو ہی رہا ہوتا ہے، لیکن جو مارکیٹ کے اور بزنس کے ایتھکس ہیں اس کے بھی ہم خلاف جا رہے ہوتے ہیں. اب آپ یہ دیکھیے کہ ان ڈیز میں وہ سیلز کرنے کے بعد اپنا سارا جو اسٹاک ہے اور اسٹور کیا ہوا مال ہے اس کو ریپلیس کر لیتے ہیں، اوکے اسے دے کر کم نفع میں بیچ کر ان کے پاس چونکہ اب اماؤنٹ آ گیا، اب وہ نئے سرکل کے لیے اپنے آپ کو تیار کر، فلیٹ سیل لگتی ہے، فلیٹ سیل لگ جاتی ہے. ٹھیک. اور یہ بات میں چونکہ خود اپنے اعتبار سے مشاہدے کے طور پر یہ بات ذکر کروں گا کہ اگر کوئی خریدار کسی ایسی دکان پر گیا ہے، یعنی نان مسلم کنٹریز کی اگر میں بات کروں کہ ایک مسلمان کی دکان ہے اور ایک نان مسلم بیٹھا ہوا ہے، اگر کوئی خریدار ان دونوں میں سے انتخاب کرنا چاہتا ہے تو ایک مسلمان کی دکان پر جانے جاتے ہوئے ہچکچاتا ہے، نان مسلم کے پاس جائے. بس دیکھیں نا، اب آپ بتائیے کہ اس سے بڑی بات اور کیا ہو سکتی ہے. نان مسلم ایئرپورٹس پر آپ اتریں گے، آپ کو ایک تسلی رہتی ہے کہ کوئی مجھے یہاں پہ چونا نہیں لگائے گا. بالکل صحیح. لیکن جیسے ہی آپ کسی ایسے ایئرپورٹ سے باہر نکلتے ہیں، باہر نکلتے ہی آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے یہاں پورا رنگ روغن ہو جائے گا، پورا رنگ روغن اس طرح سے ہو جائے گا. یہ ایسی تلخ حقیقتیں ہیں کہ جس پر سے صرف نظر نہیں کیا جا سکتا، اور عمومی طور پر ہر دوسرا فرد اس کیفیت سے گزرتا ہے. اچھا اب یہاں ہم بیٹھ کے نا جیسے پروڈکشن والوں کی بات کر رہے ہیں، ہم سیلرز کی بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن یہ صرف جو بزنس ایتھکس ہیں یہ ان کے لیے نہیں ہے بلکہ یہ خریداروں کے لیے بھی ہیں. یعنی جو خریدار ہے اس کے لیے بھی تو کچھ ایتھکس ہوں گے نا. صحیح بات. حضرت تمیم داری چونکہ فلسطین کے رہنے والے تھے تو حضور سے انہوں نے کہا تھا یا رسول اللہ صرف ایک نصیحت کر دیں کہ دوبارہ آپ کے پاس میں نہ ہوں. جو دجال سے مل کے آئے تھے. جی. تو حضور نے فرمایا تھا الدین النصیحہ، دین خیر خواہی کا نام. کیا بات، اتنی بڑی تاریخ حضور نے دو جملوں میں جمع. سبحان اللہ. سبحان. جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے اس بات پر بیعت کی تھی، حضور نے مجھ سے بیعت لی. اچھا جملہ. بیعت کی کہ حضور نے فرمایا کہ مسلمان کے لیے ہمیشہ خیر خواہ رہنا. یہ تیسرا جملہ تھا کہ مسلمان کے لیے ہمیشہ جو ہے خیر خواہی کرتے رہنا. اور پھر انہوں نے خیر خواہی کر کے دکھایا وہ جو واقعہ کے کمال. جی بالکل. آپ گھوڑا خریدنے کے لیے گئے، مارکیٹ میں کھڑے ہوئے بہت سارے گھوڑے کھڑے ہیں، ایک شخص سے پوچھا بھائی تمہارے گھوڑے کی قیمت کیا ہے؟ اس نے کہا 200 درہم. 200 درہم. ہم میں سے کوئی ہوتا تو جناب فوراً اس نے 200 درہم دینے تھے اور لینا تو چلا جاتا. وہ کہتے ہیں کہ نہیں، تمہیں مارکیٹ کے اسلوب نہیں معلوم، تمہارے کوڑے کی قیمت زیادہ ہے. اللہ ہو. اس کی قیمت 500 درہم ہے. اللہ ہو. پھر بھی سودا نہیں کیا. فرمایا میں اس پر سواری کر کے دیکھوں گا. جب سواری کر کے واپس آئے تو کہتے ہیں 500 درہم بھی نہیں، 800 درہم. جی 800 درہم. اور پھر آپ نے وہ قیمت اسے دے کر، ہائے ہائے ہائے، یعنی اس کا ایک اعتبار سے یوں سمجھیے کہ جو عدم آگہی تھی یا اپنے مال کی جو حیثیت تھی اس کی تمیز نہ ہونے کی بنیاد پر وہ جو نقصان اٹھا سکتا تھا، خریدار مسلمان ہے اور مصطفیٰ کا صحابی ہے، تو انہوں نے پوری قیمت اس کی دے کر اس سے وہ جانور خریدا. اس سے اندازہ لگائیے واقعی دین خیر خواہی. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ مسلمان کبھی بھی جو ہے ریسیونگ ہینڈ پہ نہیں ہوتا، گیونگ ہینڈ پہ ہوتا ہے. گیونگ ہینڈ پر ہوتا ہے. وہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا تھا نا کہ وہ ایک ان کے پاس ایک ریشمی کپڑا آیا اور وہ اس کی کاسٹ مطلب جو ہے سیلر نے بتائی تو آپ نے فرمایا نہیں اس کی کاسٹ یہ نہیں ہے، اس سے زیادہ اس کی کاسٹ ہے. بالکل. اور آپ نے وہ کاسٹ پے کر کے اس سے وہ خریدا. جی بالکل. اور امام اعظم ابو حنیفہ اور کپڑوں کی تجارت اس میں ان کو کتنا ایکسس تھا، بتائیے ایکسپرٹیز. او ہو کیا ایکسپرٹیز. اور آج ہماری ایکسپرٹیز کیا ہے، آپ اٹھائیے جتنے بھی ہمارے بزنس کے کورسز ہو رہے ہیں، آپ اس میں دیکھیے کہ پراپرلی بزنس ایتھکس جو پڑھایا جا رہا ہے، ایتھکس جو پڑھایا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ جناب
खरीदार को काजोल कैसे करना है, बताइए शीशे में उतारना कैसे है, और उसे चिकनी चिपड़ी बातों से किस तरह से कन्विंस करके अपना रूखा सूखा माल उसे जो है भारी उसको बेवकूफ कैसे बना रहे हैं, बेवकूफ डब्बे में कैसे उतारना है, नॉन एथिकल अप्रोच को जो है एथिकल अप्रोच बना के एथिकल अप्रोच बनाकर पेश किया। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। अब जरा ये बात को इसको थोड़ा सा समअप करें। अब ये जो सख्ती जिस लेवल पे आ गई है और साहब ये जो एक तसव्वुर नाजायज मुनाफाखोरी का आ गया, इस पे भी थोड़ा गुफ्तगू करें ना कि ये दीन इस्लाम नाजायज मुनाफाखोरी के हवाले से क्या कहता है। देखिए नाजायज मुनाफाखोरी नफा जो है ना, नफा से तो शरीयत नहीं मना करती। यानी अगर कोई शख्स ऐसा है कि जिस शख्स ने एक रुपए की चीज खरीदी अगर वो चाहे दस की बेचना चाहे, शरीयत उसको इजाजत देती है। ओके, लेकिन वो दस में इस अंदाज और इस नीयत और इस कैफियत के साथ बेचना कि जनाब वो अंदाज इख्तियार कर लिया कि आपने एक ऐसी यूनिटी कायम कर ली और एक ऐसा यूनिट बना लिया कि उसकी असलन कीमत इतनी नहीं जितनी आपने मार्केट में उसकी बना दी जी, और उसके जरिए से खरीदार का इस्तेहसाल हो रहा है, ठीक है, इसको नाजायज मुनाफाखोरी कहा गया। और ये खास उन मौके पर ही होता है कि जहां रसदो तलब की जो मामलात हैं डिमांड एंड सप्लाई जाकर डिस्टर्ब हो रही होती है, जहां ये डिस्टर्बेंस पैदा होगी इट मींस कि अब ये मार्केट नाजायज मुनाफाखोरी की तरफ जा रही है और ऐसे नफे की तरफ प्रॉफिट की तरफ जा रही है कि जिसके जरिए से इस्तेहसाल का दरवाजा खुला और ये नाजायज है। नाजायज, ठीक। अब जब नाजायज है तो अगर मैं प्रिसाइजली मतलब उस फ्रेम में जाके आपसे सवाल करूं कि जिस फ्रेम में एक जखीरा अंदोज है, ठीक है जी, और वो स्टॉक को जो है मतलब रोक लेता है सिर्फ इसलिए कि मैं एक सर्टेन टाइम के बाद जब सप्लाई एंड डिमांड जो है मतलब उसको चेक करूंगा उस पल्स को, देन उसके बाद मैं मार्केट पे प्राइसेस को शूट करवाऊंगा, देन उसके बाद मैं बेचूंगा ताकि ज्यादा से ज्यादा मैं नफा कमाऊं, तो वो नाजायज मुनाफाखोरी में आ गया, ऐसा ही है जी। अच्छा, जब आ गया तो इसका मतलब ये है कि मैं रिपीटेडली जो है अब इस प्रैक्टिस को कर रहा हूं जो कि एक हराम माल कमाने की प्रैक्टिस है, तो इसका मतलब ये हुआ कि मेरी इबादतें रमजान की सब अपनी तरफ, लेकिन जो टोटल मतलब मेरे पास पैसा आ रहा है वो हराम आ रहा है, ऐसा ही है। तो जो हराम कमाई के ये वही दें, अब जरा आइए उस पर बात कीजिए कि बहुत से ऐसे लोग जो इस वक्त आपको शायद रिलेट कर पाए कि वो एक सेगमेंट है जो कि ये काम कर रहा है, खुल के कर रहा है। देखें, अगर इन जनरल हम हराम माल की कमाई की बात करते हैं तो उन्हीं का मैं जिक्र करूंगा जिनके उस्ताद का भी जिक्र हुआ, यानी सैयदना इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह ताला अलैह का, कि इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह ताला अलैह से किसी ने सवाल किया कि या सैयदी आपने फिकह पे बड़ा काम किया, क्या ही अच्छा होता कि तसव्वुफ पर और कल्बी तहारत पर और अल्लाह की बारगाह में मकबूलियत के हवाले से कोई किताब लिखते। तो हजरत ने फरमाया मैंने काम किया तो है फिकह पे, तो लोगों ने कहा कि हुजूर हमें तो कहीं तसव्वुफ पे आपकी कोई किताब नजर नहीं आती, तो फरमाते हैं किताबुल बुयू के खरीदो फरोख्त के अहकाम लिखे तो हैं, तो फरमाया कि खरीदो फरोख्त के अहकाम इसीलिए लिखे हैं ताकि हलाल माल कमाए और हराम से बच सके, क्योंकि जब हराम माल जौफ में जाएगा मैदे में जाएगा और उसके बातिन में जाएगा तो वहां हुजूर अलैहिस्सलाम का हमें फरमान नजर आता है जो मुस्लिम की रिवायत है। फरमाते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम के एक शख्स जो है दूर दराज सफर करते हुए आता है और उसके जो कपड़े हैं वो मिट्टी में अटे हुए हैं, बाल उसके बिखरे हुए हैं और वो या रब्बी की कलिमात कहता है। यहां उलमा ने फरमाया कि देखें उसकी दो ऐसी कंडीशंस हुजूर ने बयान फरमाई हैं जो मकबूलियत दुआ के अजबाब में से हैं, यानी दूर दराज सफर में दुआ कबूल होती है और उसकी अपनी कैफियत यह है कि या रब्बी की कलिमात के जरिए रब तआला को पुकार रहा है जिससे उसकी रहमत छम मुतवज्जे होती है। इफ आई एम नॉट रॉन्ग मतलब वो काबतुल्ला में भी है, ऐसा भी कुछ है रिवायत पे मिलता है, वो अलग रिवायत इसमें नहीं। तो फिर वो जो है वहां पर आके या रब्बी कलिमात कहता है, तो फरमाया हुजूर अलैहिस्सलाम ने कि जब ये उसकी हालत है लेकिन उसका मामला ये है कि वह मतअमु हराम के उसका जो खाना है वो हराम है, वह मशरबू हराम और उसका जो पीना है वो हराम है, वह मलबसु हराम उसका जो कपड़ा है वो भी हराम है, वो गुजिया बिल हराम और उसकी जो परवान उसकी जिस्म की हो रही है वो भी हराम के जरिए हो रही है, उसकी दुआ कैसे कबूल होगी। चुनाचे मालूम यह हुआ कि जो माले हराम से जिस्म बढ़ रहा हो उसका ठिकाना जो है वो जहन्नम ही होता है। हुजूर अलैहिस्सलाम इस वईद को बयान फरमाते हैं,
فرماتے ہیں کل لحم نبت من سحت، کہ ہر وہ گوشت کہ جو مال حرام سے بنا ہو، جو ناجائز منافع خوری کر کے لوگوں کے جو ہے ان کا استحصال کر کے مال کمایا جا رہا ہے، فرمایا کہ جو گوشت حرام مال سے تیار ہوا، فرمایا فنارو اولا بھی، کہ اس کا ٹھکانہ یہ ہے کہ وہ جہنم میں جائے. چنانچہ ہمیں معلوم یہ ہوتا ہے کہ مال حرام کرنا اٹس ناٹ دیٹ سمپل، یہ اس کا آخرت میں آپ کو اس کی جواب دہی دینی ہوگی. اور اسی طرح ایک بڑی پیاری بات جو ہے وہ ہمارے بزرگوں نے بیان فرمائی، علامہ امام غزالی اس کو بیان فرماتے ہیں، فرماتے ہیں یحییٰ بن معاذ جو ہیں وہ بیان فرماتے ہیں کہ اطاعت اللہ تعالیٰ کے خزانوں میں سے خزانہ ہے، یعنی نیکی کرنا یہ اللہ پاک کے خزانوں میں سے خزانہ ہے، اور دعا اس خزانے کی کنجی ہے، اور فرمایا کہ رزق حلال چابی کے دندانے ہیں. فرمایا کہ جب چابی کے دندانے ہی نہ ہو، یعنی مال حرام ہو، تو دعا کیسے قبول ہوگی؟ اور جب دعا نہیں قبول ہوگی تو رب تعالیٰ کی اطاعت کیسے وہ کر سکے گا، اللہ پاک کی فرمانبرداری کیسے وہ کرے گا؟ ایک آدمی ہے وہ رمضان میں صاحب جیسا میں نے ابتدا میں کہا، پانچ وقت کی نمازیں بھی ادا کر رہا ہے، تراویح بھی ادا کر رہا ہے، قرآن پاک کی تلاوت بھی کر رہا ہے، صدقات و خیرات بھی کر رہا ہے، لیکن صاحب وہ جو ہے وہ اپنا اسٹاک کیا ہوا ہے، ذخیرہ اندوزی، ناجائز منافع خوری، یہ سارے کام بھی کر رہا ہے وہ، مطلب میں کیسے دیکھوں اس آدمی کو، ذرا مجھے بتائیے تو صحیح، میں سمجھ نہیں پاتا کہ ایک طرف یہ اور دوسری طرف یہ، کیسے دیکھوں میں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جتنی بھی یہ عبادات کر رہا ہے، جتنے بھی معاملات کر رہا ہے، اگر اس کا حصول مال کا ذریعہ حرام کا ہے، لیٹ اٹ بی ویری کلیئر کہ حصول مال اس کا ذریعہ ہے، حصول مال حرام ہے اس کا، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے بارے میں ارشاد فرمایا، چاہے وہ نمازی ہو، تہجد گزار ہو، روزے دار ہو، جو عبادت وہ کر سکتا ہو، فرمایا کہ لا یقبل اللہ صلاۃ امرئن فی جوفہ حرام، کہ اللہ پاک اس شخص کی نماز قبول ہی نہیں کرتا جس کے معدے میں، جس کے پیٹ میں حرام مال. اللہ اب اگر کوئی شخص اس طرح جو ہے مال حرام کما رہا ہے تو اس کی عبادات، اس کے روزے، اس کے حج، اس کی زکاتوں کا کیا علم ہوگا، وہ کس منہ سے رب تعالیٰ کی بارگاہ میں جائے گا اور بروز معاشر یہ بات بیان کرے گا کہ مولا میں نے تیری عبادتیں بھی کی، تیرے حضور سجدہ ریز بھی ہوا، تیرے لیے روزے بھی رکھے، حج بھی کیا، زکاتیں بھی دیں، لیکن ساتھ میں یہ بات بھی اس کو بیان کرنی پڑے گی کہ مولا تیرے بندوں کے ساتھ میں نے استحصال کیا، ان کے ساتھ ناجائز ذرائع سے میں نے منافع خوری کی، ان کو میں نے اس ماہ میں کہ جو شہر مواسات ہے، جو غریبوں ناداروں کے ساتھ ہمدردی کا مہینہ، اس میں میں نے تنگ کر کے رکھ دیا، تو اس کا اس بات کا جواب دینا ہوگا. لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم چیزوں کو سوچیں اور سمجھیں اور اپنی آخرت کی بالخصوص فکر کریں، اور یہ جو مادیت پرست ہمارا ذہن بن گیا اس سے اپنے آپ کو نکالیں. اللہ ہو. فائنلی اب آتے ہیں ذرا، ظاہر ہے وہ موضوع ایسا ہے کہ اگر اس پہ بات نہ کریں تو میرا خیال ہے یہ اس گفتگو کا حق ادا نہیں ہوگا، اور وہ ایک سہم ہے جو میرا خیال ہے ہر اس وقت جو ہے ذی شعور شخص دیکھ رہا ہے، جو معاشرے میں اس وقت ہو رہا ہے، جو ٹربلنس ہے، جو صورتحال ہوئی ہوئی ہے، کیونکہ اگین وہی بات، جب میرے پاس کھانے کو نہیں ہے تو شاید میں برداشت کر جاؤں گا، لیکن اگر میں دیکھوں گا کہ رمضان کی بنیادی نعمتیں میرے دسترخوان پہ موجود نہیں ہیں اور میرے بچے جو ہیں وہ کسمس آ رہے ہیں، تل ملا رہے ہیں، اور وہ دوسرے بچوں کو دیکھتے ہیں جا کر اور وہ انفیریئر کمپلیکس کے اندر مبتلا ہو رہے ہیں، تو پھر میں گریبان پکڑوں گا دوسرے کا، ایک وقت ایسا آئے گا کہ میں گریبان پکڑنے کے لیے نکل جاؤں گا خدا نخواستہ. تو حکومت کے لگائے گئے جو بچت بازار ہیں وہ بھی اس معاملے کو اس طرح سے کنٹرول نہیں کر پاتے، اس سلسلے میں بائی اینڈ لارج حکومت کو کیا کرنا چاہیے، ذرا اس پہ بات کریں. دیکھیں اگر ہم یہ کہیں نا کہ اس وقت ذخیرہ اندوزی کے سبب ایک ایسی فضا بنا دی گئی ہے جس کے سبب عوام کا معاشی مسئلہ ہو رہا ہے، تو یہ غلط نہ ہوگا. بالکل ٹھیک، بالکل عوام کے ساتھ یہ کیا جا رہا ہے، اور افسوس یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، عاقد جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا امتی کہتے ہیں، لیکن اپنے اسلاف کے طرز عمل سے بالکل ناواقف ہیں. حضور پرنور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایک نظام بنا کر اس کی بنیاد ڈال کر دی، صحابہ اکرام نے خلفاء راشدین کے مقدس ادوار میں ہمیں نظر آتا ہے کہ آدھی دنیا پر حکومت کی، لیکن نظام ایسا تھا کہ ایک جانور تک بھوکا پیاسا نہیں مرتا تھا، تو انسان تو بہت بڑی بات ہے. اور پھر صحابہ اکرام علیہم رضوان نے، اسپیشلی خلفاء راشدین نے، اور ان کے بعد جو بڑی بڑی اسلامی حکومتیں آئیں، انہوں نے یہ نظام بنا کر اور چلا کر دیکھا ہے، جبکہ اس وقت نہ ٹیکنالوجیز تھی، نہ اتنا کمیونیکیشن تھا، کچھ بھی نہیں تھا، پھر بھی آئیڈیل طریقے سے چلایا اور اسے مثال بنایا معاشرے کے. اخلاص تھا نا، اخلاص تھا ان کے اندر. اور پھر دیکھیے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کی ہی ہم مثال لیں، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے زمانے میں جو مفلس لوگ تھے نا،
उनके लिए पूरा एक निज़ाम बनाया था, उनके लिए वजीफा मुकर्रर किया था, उनकी खैर खाही का मामला था और आप खुद इसकी देखभाल करते थे। वजह क्या थी? वजह इसकी ये लिखी कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये बात जानते थे कि अगर एक शख्स के पेट में खाने के लिए अनाज नहीं है, घर में अनाज मौजूद नहीं है, पीने का पानी मौजूद नहीं है, उसके घर बच्चे भूख प्यास से बिलबिला रहे हैं, तो वो किसी भी हद तक जा सकता है। वो ना हक माल भी खाएगा, वो हक भी गसब करेगा, वो चोरी डकैती भी करेगा, इवन के वो किसी का कत्ल ना हक भी कर सकता है। और आप रदी अल्लाह तआला अन्हु ने और दीगर खुलफाए राशिदीन ने इसका सद्दे बाप करने के लिए पूरा निज़ाम बना दिया, यानी ये कहें कि मसले को जड़ से ख़त्म कर दिया। आज हमारे यहाँ मामला ये है कि जड़ को नहीं पकड़ा जा रहा, जड़ को खत्म नहीं किया जा रहा, जो मसले की जड़ है। आपके ख्याल में क्या जड़ है? जैसा कि आपने फरमाया ना कि ये जो बचत बाजार है इनका कोई फायदा नहीं हो रहा, ये बचत बाजारों का फायदा इसलिए नहीं हो रहा ना कि आपने एक प्रोड्यूसर लेवल से लेकर रिटेलर लेवल तक जो सफाकी और पब्लिक का इस्तेहसाल हो रहा है उस जड़ को छोड़कर आपने ये एक छोटा सा गोया के लॉलीपॉप आवाम को दे दिया, इससे आवाम को कोई फायदा नहीं हो रहा। थाने वालों का सबका एक नेक्सस होता है बाकायदा इलाके में, मतलब हर जगह सब जो है ना सबका नेक्सस, सब मिल बांट कर खा रहे होते हैं और आवाम को कोई नहीं देख रहा। वो मैंने देखा है, मतलब ये तो वीडियो सारे नेट पर पड़ी हुई है, मतलब वो बाकायदा मोबाइलें रुकती है, पुलिस वाले उतरते हैं अपने अपने हिस्सा लेके जो है शाम को खली वली जा रहे होते हैं, करेंगे थानों में इफ्तार कर रहे होते हैं। और आप जब इस तरह मामला करेंगे और फिर ये छोटे मोटे इकदाम करेंगे तो ये इकदाम कौम लिए कभी भी फायदेमंद नहीं हो सकते। अच्छा, अब सवाल यह है कि इसमें करना क्या चाहिए। देखिए, सबसे पहले तो यह किया जा सकता है कि रमजान शरीफ में स्पेशली और इसके अलावा पूरे साल बिल उमूम ये चाहिए, ये इनकी जिम्मेदारी है कि आवाम के लिए, खासकर जो लोअर मिडिल क्लास लोग हैं, मिडिल क्लास लोग हैं, इनके लिए बुनियादी जरूरत की चीजों में सब्सिडी का एहतमाम किया जाए। वेरी गुड। अगर ये किया जाएगा तो कम आमदनी वाला शख्स भी रमजान में उन तमाम नेमतों से मुस्तफीद हो सकेगा जिनका जिक्र अभी हमने पूरे प्रोग्राम में किया। अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों से वो फायदा उठा सकेगा और किसी के आगे उसे हाथ नहीं फैलाने पड़ेंगे। इसी तरह दूसरी चीज ये है जिसकी तरफ तवज्जो होनी चाहिए, वो ये है कि पब्लिक डिमांड, पब्लिक नीड को मद्देनजर रखते हुए जो जरूरत की चीज है ना, जैसे गंदम है, चावल है, इनकी प्रोडक्शन को हुकूमत खुद बढ़ाने का इंतजाम करे। जी, इनको हुकूमत खुद बढ़ाने का इंतजाम करे और खुद बढ़ाने के इंतजाम करे और साथ साथ किसानों को सहूलियात भी फराहम करे। अब देखिए होगा क्या, जब प्रोडक्शन ज्यादा होगी ना, चीज प्रोड्यूस ज्यादा होगी तो उसकी सप्लाई बढ़ जाएगी, जब सप्लाई बढ़ जाएगी तो डिमांड नीचे आ जाएगी, रेट्स भी नीचे। वो तो कई प्रायोरिटी, सिंपल सी बात है। अब सवाल ये, करने को सब कुछ किया जा सकता है, ये चीज तरजीहात में होता है, ठीक है। इसी तरह ये आइडिया बहुत अच्छा है, तरजीहात नहीं। जी, इसी तरह ये भी हो सकता है कि माल के बन जाने के बाद जो मार्केट में लाने का प्रोसेस है, जो ओवर लिमिट जो ना बिला वजह का इतना हार्ड और इतना लंबा चौड़ा प्रोसेस किया हुआ है, इसको इजी किया जाए और तेज किया जाए, और जो बिला वजह के बीच में ब्रोकर्स और कमीशन एजेंट्स है ना, ये सिस्टम खत्म किया जाए, ठीक है। ये कमीशन एजेंट्स, ये ब्रोकर्स जो कॉस्ट लगाएंगे ना, तो जो बनाने वाला है या जो सप्लायर है ना, वो अपनी जेब से बेयर नहीं करेगा, कंज्यूमर एंड पर उसका बर्डन। एग्जैक्टली ऐसे ही। तो कंज्यूमर एंड पर इस बर्डन को रिड्यूस करने के लिए जरूरी है कि दरमियान के बिला वजह के एजेंट्स को खत्म किया जाए और हुकूमत इस मामले को तेज करे और फास्ट और बिल्कुल ईजी कर दे। इसी तरह एक और चीज बहुत अहम है जो इसमें की जा सकती है, वो ये है कि मोनोपोली को खत्म किया जाए, इजारादारी को खत्म किया जाए। मोनोपोली को आप खत्म करें, इजारादारी को खत्म करें, कंपटीशन को बढ़ाएं। कंपटीशन बढ़ेगा तो अपने आप रेट्स अंडर कंट्रोल आ जाएंगे। जब रेट्स अंडर कंट्रोल आ जाएंगे तो लोगों का इस्तेहसाल नहीं होगा। और एक पैगाम जो अवाम के लिए ये कि अवाम को भी ये चाहिए कि खुदारा एक दूसरे के खैरखा बने, जैसा किबला मुफ्ती साहब ने फरमाया कि शरीफ वही है जिसको मौका नहीं मिला, तो एक दूसरे के खैरखा बने। आप चाहते हैं आपको चीट ना किया जाए, आप किसी को चीट ना करें, आप अपने साथ भलाई चाहते हैं, दूसरों के साथ भलाई करें। बहुत शुक्रिया, आप तीनों अहबाब का तशरीफ लाए। मैं एक छोटी सी दरखास्त हुकूमत वक्त से अब करना चाहता हूं। आप अपने घर में जिस वक्त इफ्तार कर रहे हो या अपने ऑफिस में कर रहे हो, कहीं भी आप बैठ के इफ्तार कर रहे हो या सहरी कर रहे हो, लुकमा मुंह में डालने से पहले ये सोचिएगा कि आप 24 करोड़ लोगों के नुमाइंदा हैं और इन 24 करोड़ लोगों में वो तबका भी है जो इस वक्त बुनियादी जरूरतों के लिए बिलख रहा है, बुनियादी जरूरतों के लिए बिलख रहा है, जिनके घर के अंदर इफ्तार का दस्तरखान तो कुजा, चंद एक खजूरें जो है दस्तरखान पे पड़ी होना बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ी बात है। और वहां पर जो है उस बच्चे का या उस बच्ची का बाप या उसकी मां जो है उन बच्चों को दिलासे दे रही है, उस लुकमे को अपने पेट पे उतारने से पहले ये सोचिएगा कि मैं उस कौम का नुमाइंदा हूं जिस कौम के पास इस वक्त बुनियादी जरूरतों की अशिया मौजूद नहीं है। इफ्तार नहीं कर रहे वो लोग, सहरी नहीं कर रहे वो लोग,
जब ये सोच आपके अंदर पैदा हो गई ना, जिस दिन ये तड़प आपके अंदर ये फांस की तरह जिस दिन आपके दिल में चुभ गई, मैं दावे से एक बात अर्ज कर रहा हूं, उस दिन आप उठ खड़े होंगे उन तमाम जखीरा अंदोजों के खिलाफ, उन तमाम नाजायज मुनाफाखोरों के खिलाफ, उन लानतियों के खिलाफ। लानती मैं नहीं कह रहा, मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको लानती फरमाया कि अल्लाह की उन पर लानत है, पूरी कायनात की उन पर लानत है। उन लानतियों के खिलाफ फिर आप खड़े हो जाएंगे और वो ऑपरेशन करेंगे जिस ऑपरेशन को करने का हक। एक मरतबा इंसाफ की रिट को कायम कर दीजिए साहब, लटकाइए इन लोगों को, सबको लटकाइए साहब, बिहाइंड द बार कीजिए इन सबको, इनको इबरत का निशान बनाइए। एक मरतबा बनाए तो सही, फिर देखें सब इंसान के बच्चे बन जाएंगे, सब इंसान के बच्चे बन जाएंगे। जब तक आप आगे बढ़ के लोगों की तकलीफ को और दर्द को नहीं समझेंगे, पाकिस्तान के अंदर निजाम तब्दील नहीं हो। ये सिर्फ बयानात हैं बस, और कुछ भी नहीं है कि यूटिलिटीज जो है मतलब स्टोर्स के ऊपर हमने अशिया की कीमतों को कम कर दिया, ठीक है ये एक सेगमेंट है। ग्रैंड ऑपरेशन की जरूरत है, ग्रैंड इंजीनियर्ड ऑपरेशन की जरूरत है, तब जाके ये इंसान बनेगी कौम। अल्लाह ताला आपका हमारा हम सब का हामी नासिर हो। किताब शिफा जायज़ उमूर, उमूर की तकमील का वजीफा आपको बतलाते हैं। हर जायज़ मुराद की तकमील और अल्लाह ताला की मदद के हुसूल के लिए सूरतुल अनफाल की आयत नंबर 9 जो है वो 21 दिन तक रोजाना 313 बार पढ़ें, इंशाअल्लाह हर जायज़ मुराद पूरी होगी। हज़रत अली करमला वजहुल करीम का कौल मुबारक है कि अगर तवक्कुल सीखना है तो परिंदों से सीखो, जो शाम को लौटते हैं तो उनकी चोंच में कल के लिए कोई दाना जखीरा नहीं होता। रोजनामा 92 न्यूज़ में आज मजमून जरूर पढ़िए, जखीरा अंदोजी और नाजायज मुनाफाखोरी के हवाले से एक्सप्रे में फॉलो कर लें, फेसबुक पेज को लाइक करके, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। आइए साहब नारा, लेकिन उससे पहले जरा अपनी अपनी रूह से तजदीद ऐत वफा, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्ब इलैह मिन वालिदिही व वलदिही व नासि अजमईन। अल्लाह ताला आपका हमारा हम सबका पाकिस्तान का गजा के रहने वालों का यमनियों का जो जो मुसलमानों की इस वक्त गजा के मुसलमानों की मदद कर रहा है सबके लिए दुआ कीजिए, अल्लाह ताला सबका हामी नासिर। आमीन। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।